अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जो है मैं ये हरम लेके आया हूँ। इसके साथ क्या है, उन्होंने एक बटन दिए हुए हैं, 3 तरह की आवाज़ें निकालता है ये। तो ये कुछ बटन है और 2 वायर है, एक रेड है और एक ब्लैक है। तो ये इसके साथ कुछ 3 बटन दिए गए। तो सबसे पहले मैं आपको चला के बता देता हूँ, कुछ इस तरह की आवाज़ होगी इस तक की। ये भाई ये हरम पड़ा हुआ है और इसके बाद ये जो है माइनस प्लस की तरह लगी हुई है और ये हमारा बटन सबसे पहले ये जो है। तो आपने लगाना कुछ इस तरह इसके नीचे, जहाँ पे हमने लाइट लगाई थी इसके नीचे जो हम हरन लगाएंगे, यहाँ पे जो है ना फिट कर देंगे। तो इस जगह पे हम जो है फिट करेंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, मैं आपको बता दूं कि भाई हरन उस वक्त ख़राब होता है जब इसके अंदर पानी जाता है। तो आपने जो है इस पानी से जो है ना बचा के रखना है। तो बाकी इतना कोई मसला नहीं होता। तो ये हरन उस वक्त ख़राब होता है जब भाई पानी गिरता है, तो उसके बाद जो ख़राब हो जाता है। तो देखें आगे। तो ये बटन को मैं जो है ना ऊपर लेके जाऊंगा और ये जो है ये 3 तारों वाले ये 3 बटन है, ये मैं यहाँ पे फिट कर दूंगा डबल टेप के साथ। तो उसके बाद जो है जो 2 तारें जो मेरे ब्लैक और रेड हैं, उनको मैं जो है ना वो ले जाऊंगा हेडलाइट के अंदर। ये हो गया क्लियर। उसके बाद जो है आपने कनेक्शन किस तरह करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो चलें। अच्छा भाई, इसी तरह आपने ये देखिए मैंने लगाया हुआ है ये माइनस, और ये मेरा कुछ जो है ना टेस्टर है। तो ये जो है ये यहाँ से ये करंट यहाँ पे आ रहा है चाबी स्विच का। तो ये देखिए यहाँ पे मैं लगाता हूँ, ठीक है ना। ये चाबी स्विच का है, ये मेरी चाबी भी आ रहा है, चाबी यहाँ पे हमें लगा रहा है, नहीं आ रहा है, देख रहा मैं यहाँ पे ये लगाया और ये देखिए ये तो ये बंद हो गई और इसको ये 2 वायर आ रही है जो हरन की, यहाँ पे आपने यहाँ पे लगा देंगे, ठीक हो गया। और ये माइनस पॉइंट हम यहाँ पे लगा रहे हैं, हम इसके साथ लगा सकते हैं या फिर यहाँ पे जो हम लगा देंगे।